जय सिया राम। बुरे सपने आते हैं। सपनों में ऐसा लगता है कि काला व्यक्ति हमारे पीछे खड़ा है। सोते समय आपको ऐसा लगता है कि कोई आवाज दे रहा है। सोते समय आपको लगता है कि कोई दरवाजा हमारा खटखटा रहा है। सोते समय आपको ऐसा लगता है कि हमारा कोई गला दबा रहा है। सोते समय आपको बहुत बुरे बुरे सपने आते हैं। काले भैंसे के रूप में आता है, काले व्यक्ति के रूप में आता है, आपको आवाज देता है। कहीं मत जाइए। आपके लिए साधारण उपाय है, आप खुद कर लीजिए। उपाय क्या है? शनिवार को आप जाइए और शनिवार के दिन हत्था जोड़ी कहीं आपको मिल जाए तो हत्था जोड़ी ला करके और उसमें सिंदूर इत्यादि लगा लीजिए। सिंदूर हत्था जोड़ी पर सिंदूर लगा लीजिए और धूप दीप कर लें। धूप दीप करने के बाद में उस पर थोड़ा सा मीठा ला करके चढ़ा दें। और मीठा चढ़ाने के बाद में उसी हत्था जोड़ी के साथ 1 रुपए का सिक्का ले लें। आप 1 रुपए का सिक्का, हत्था जोड़ी और 5 लौंग इतना लिख लीजिए आप। 5 लौंग आप ले करके शनिवार के दिन सूर्यास्त के बाद उस व्यक्ति का 7 बार उतारा कर लें। कितनी बार? 7 बार। 7 बार जब आप उतारा कर लेंगे तो जो सामग्री आपके हाथ में है, ध्यान से सुनिएगा, जो सामग्री हत्था जोड़ी सिक्का लौंग जो सामग्री आपके साथ में है उसको एक भोजपत्र में लपेट लें। और भोजपत्र में लपेट करके आप बहते हुए जल में उसे सुबह, उसी दिन नहीं करना है, उसी दिन उतारा करके और छत पर या कहीं बाहर रख दें। और दूसरे दिन रविवार को सुबह उसे ले जा करके बहते हुए जल में प्रवाहित कर दें। यदि ऐसा कर लेते हैं तो आपको 4 से 8 घंटे में, मतलब दूसरी रात्रि आप जब सोएंगे तो आपको इसका रिजल्ट स्वतः समझ में आ जाएगा। खुद कीजिए, खुद प्रयोग कीजिए और खुद रिजल्ट देखिए। जय सिया राम।